अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शौकत है और मेरे वालिद साहब बीमार हैं। उसका नाम मलिक सिराजुद्दीन है। हम डेरा इस्माइल ख़ान से ताल्लुक़ रखते हैं और हमने जो है ना ये इनको कमर में दर्द था, मोरों में और टांग में भी दर्द था। तो हमने बहुत से इलाज कराए, मुल्तान में भी गए हैं, इधर पिंडी में पहले बहुत से इलाज कराए, मतलब जहाँ पे भी हमें हकीम वगैरह बताए हमने इलाज कराने की कोशिश की, लेकिन फ़र्क नहीं आया। जो है ना हमें किसी ने बताया कि यहाँ पे CPT पाकिस्तान पे इलाज होता है बग़ैर दवाइयों के, बग़ैर ऑपरेशन के। तो हम जो है ना इनको इधर लेके आए हैं। तो कल से हम जो सेशन करवा रहे हैं, तो ये अभी हमारा आखिरी सेशन था, मुकम्मल हो गया है। तो अभी मेरे वाले साहब कहते हैं मैं 60 से 70% बेहतर फील कर रहा हूँ। ठीक है, तो देखते हैं इंशाल्लाह, वर्जिश भी हम करेंगे इंशाल्लाह। तो और अभी बेहतर महसूस कर रहे हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।